हर रोज वही झगड़ा, बिल्ली का फुल दहशत गर्दा। अब चूहा जिम में आया है। बिल्ली से बदला चुकाना है, गुस्सा ऐसा पड़ा मुझ पे। बिल्ली घूम गई, पूरे बिल्ली की आंखों में पानी था। चूहे ने टिश्यू थमाया था। अब साथ खाते हैं चीज पिज्जा। दुश्मनी खत्म हो गई पिज्जा।